मेरे प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में पक्षियों के नाम सीखेंगे और वो भी इंग्लिश में। तो देखिए ये क्या है, ये है एक चिड़िया। तो चिड़िया की आपको पोयम तो आती होगी कोई ना कोई। चलो आप नहीं सुनाओगे मुझे पता है, मैं ही सुना देती हूँ। वो है चिड़िया रानी पंख कहाँ से लाई हो, तुम कितनी शहजादी हो, तुम कितनी शहजादी हो। ओहो, तो देखिए ये कौन सी चिड़िया है, ये है गौरैया और ये तोता, मिट्ठू तोता जो बोलता है। आपने देखा होगा यूट्यूब वगैरह पे बोलता है ना, मम्मा मुझे खाना दे दो। तो ये कौन सा है, तोता। और ये कौन सा है, कौआ जो हाथ से रोटी छीन के भाग जाता है। जब तुम छोटे थे ना तो तुम्हारे हाथों से कौआ रोटी छीन के भाग जाता था। हा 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 हा, कैसा कौआ कितना चालाक होता है। हाँ ये तो बहुत चालाक होता है, मुझको बिल्कुल पसंद नहीं है ये। हाँ तुमको भी पसंद नहीं होगा। नहीं, मेरी बाबू को बहुत पसंद है, कौआ बहुत चालाक होता है। और ये होता है कबूतर, ये कैसे बोलता है, गुचुरगू गुचुरगू गुचुरगू। और ये वल्चर, गिद्ध कैसा होता है, जो पशु मर जाते हैं ना तो उनको खा जाता है, उनके मांस को खाता है गिद्ध, बहुत तो गंदा होता है। और ये कौन सा है, ईगल, ये चील होती है, लेकिन इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, गरुड़। अब देखो ये उल्लू, तो आपने देखा होगा ये उल्लू आँख कैसे घुमाता है, ये अपनी आँखों के लिए बहुत फेमस होता है। इसकी आँख देखना कितनी कितनी रेड है, और ये तो अपने बिना सिर घुमाए आँखों को घुमा के सब कुछ देख लेता है। और जब बच्चे रोते हैं ना तो उनकी कपड़े ले जाता है और बच्चों को रात में भी उठा ले जाता है, इसलिए छोटे बच्चे रात में अकेले नहीं छोड़े जाते। तो ये उल्लू ऐसा होता है, और ये रात में जागता है, दिन में सो जाता है। ये दिन में नहीं दिखाई देता, जब रात होती है तब बोलता है। और ये क्या है, पीकॉक। पीकॉक मीन्स क्या होता है, मोर। मोर कैसा है देखना, मोर के तो बहुत लंबे लंबे पंख हैं। श्री कृष्ण भगवान भी मोर के पंख लगाते थे। हाँ लगाते थे, बहुत सुंदर लगते थे। और ये हमारा नेशनल बर्ड भी है, राष्ट्रीय पक्षी जो बोलते हैं। हाँ ये तो बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा है, बहुत अच्छे से नाचता भी है। और जब बारिश नहीं होती तो आसमान की तरफ मुँह करके भी पीकॉक पीकॉक ऐसे बोलता है अपनी तरफ। और फिर क्या है, अरे ये तो मैंने कभी तालाब में देखा था, ये है किंगफिशर। ये मछली खा रहा है ना, हाँ ये मछली खा रहा है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, किलकिला। हाँ ये मछली खा जाता है, कीड़े भी खा जाता है, छोटी छोटी मछलियों को ऐसे चट कर जाता है जैसे आप चॉकलेट को चुपचाप चट कर जाते हो। ही आप बहुत हंस रहे हो, मन में खाई नहीं थी ना आपने, कितने दिन से चॉकलेट नहीं खाई है। आप मुझे जरा कमेंट्स में बताना। हाँ जरूर बताना मेरे प्यारे दोस्त, आप जरा जरूर बताना मुझे। और ये क्या है, डक। डक क्या है, बत्तख। ये बत्तख कैसे घूमती है, अरे यार इसके तो बहुत ही पंजों के लिए फेमस होती है। हाँ उस लंबी चोंच के लिए भी होती है, हाँ नहीं सफ़ेद कलर के लिए भी होती है। इसके छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं, और इसके बच्चे पैदा होते हैं अंडे से होते हैं। आपको पता है, अरे भाई अंडे से पैदा होते हैं, तुम कहाँ घूम रहे हो। ये है मुर्गी। मुर्गी तो आपने देखी होगी, मुर्गी कैसी होती है, अरे मुर्गी ऐसी होती है, रात में भौंकती है, नालियों में खाती है, गंदा खाती है। कुछ लोग मुर्गी का अंडा भी खाते हैं, क्या आप खाते हो, हाँ कुछ लोग खाते हैं, पर मैं नहीं खाती, मुझको बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि मैं वेज हूँ। हाँ ये क्या है, नाइटिंगेल, बुलबुल। ये छोटी सी चिड़िया होती है, जहाँ झूड़ होते हैं ना उस पर छोटा सा अपना घोंसला बनाती है, और उसमें बहुत छोटे छोटे से हरे रंग के अंडे रखती है। और ये रात में बोलती है और दिन में भी बोलती है, और कभी कभी तो ये बहुत मीठी आवाज़ में भी बोलती है। तो आपको इनके चित्रों से देखकर बहुत अच्छा लगा होगा। एक बार आइए देखते हैं कि इनके जो चित्र हैं उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो देखो ये क्या थी, गौरैया। अब गौरैया को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, SPARROW, स्पैरो। स्पैरो मीन्स गौरैया। ये क्या है, तोता। PARROT, पैरेट। पैरेट मीन्स तोता।
अब देखो ये क्या है, कौआ। इसकी चालाकी से तो आप बहुत जानते होंगे कि इसकी चालाकी कैसी है। CROW, क्रो। क्रो मीन्स कौआ। ये कबूतर, इसको बोलने के बारे में बताया था मैंने, ये कैसे बोलता है। PIGEON, पिजन। पिजन मीन्स कबूतर। कबूतर तो आपने बोलता देखा ही है ना। हाँ देखा है, जरूर देखा है। और ये मरे पशु खाता है ना गिद्ध, इसको क्या बोलते हैं, वल्चर। VULTURE, वल्चर। वल्चर मीन्स गिद्ध। अब देखो ये क्या है, ये है चील, लेकिन हिंदी में क्या बताया था मैंने, गरुड़। EAGLE, ईगल। ईगल मीन्स चील। उल्लू, अब किसी को मूर्ख बना देते हैं तो क्या कहते हैं, हमने उल्लू बना दिया, क्योंकि ये मूर्ख भी होता है। हाँ पक्का, तुमको पता है ये मूर्ख भी होता है, इसलिए कहते हैं हमने उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया। OWL, उल्लू। आउल। आउल मीन्स उल्लू। PEACOCK, पिकॉक। पिकॉक मीन्स मोर। ये नाचने के लिए फेमस है ना। हाँ पता है आपको। KING, किंग। फिशर। FISHER, फिशर मीन्स ये मछलियों को खाने वाला है, तो क्या बोलते हैं इसको, किंग फिशर। किंग फिशर मीन्स किलकिला। क्या बोलते हैं, किलकिला। DUCK, डक। डक मीन्स बत्तख। HEN, हैन। हैन मीन्स मुर्गी। NIGHTINGA,